Hello students, today we learn in English chapter for Once I Saw a Little Bird। तो चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर मतलब यहाँ पे पोएम है, उसका नाम है वंस आई शो ए लिटल बर्ड। बर्ड मतलब पक्षी, बराबर है। यहाँ पे पक्षी है और लिटल मतलब छोटा सा और शो मतलब देखना, वंस मतलब एक बार। तो यहाँ पे जो पोएम है उसका जो टाइटल है वो है वंस आई शो ए लिटल बर्ड, कि मैंने एक बार छोटी चिड़िया देखी। एक बार मैंने छोटी चिड़िया देखी, कि छोटी जो चिड़िया उसने देखी थी। यहाँ पे जो एक छोटा सा लड़का है उसकी बात की गई है, बराबर। और उसने एक चिड़िया देखी। यहाँ पे आप देखो पिक्चर भी दिया हुआ है, देख सकते हो आप। तो उसने एक छोटी सी चिड़िया देखी, उसके बारे में यहाँ पे एक पोएम छोटी सी दी हुई है। बहुत अच्छी पोएम है, छोटी सी है, बराबर, कुछ ज़्यादा है ही नहीं उसमें। सो first I read in English, then I translate in Hindi. Okay. Once I saw a little bird. Once I saw a little bird. Come, hope, hope, hope. Come, hope, hope, hope. I cried, little bird. I cried, little bird. Will you stop, stop, stop? Will you stop, stop, stop? I was going to the window. I was going to the window to say, how do you do? To say, how do you do? But he shook his little tail and away he flew. But he shook his little tail and away he flew। कि यहाँ पे मैंने आपको इंग्लिश में इसका रीडिंग करके 2 बार समझाया, बराबर। अब आपको इसका मैं ट्रांसलेट करके अच्छे से समझाती हूँ। वन लाइन देन वन स्टेंजा। ओके। वंस आई शो ए लिटल बर्ड, कि एक बार मैंने एक छोटी चिड़िया को देखा था, बराबर है। कम होप होप होप। होप मतलब क्या? फुदकना, मतलब जंप लगाना, कूदना, बराबर है। तो हम यहाँ पे फुदकना लेते हैं, इसका मतलब फुदकना फिर कूदना वो सब सेम ही है, बराबर है। तो हम इसका यहाँ पे फुदकना लेते हैं। तो वंस आई शो ए लिटल बर्ड कम होप होप होप, कि एक बार मैंने एक छोटी चिड़िया को फुदक कर आते देखा था। आई क्राइड लिटल बर्ड विल यू स्टॉप स्टॉप स्टॉप। क्राइड मतलब यहाँ पे उसका मतलब हम रोना नहीं लेंगे। क्राइड मतलब ये रोना होता है, क्राई CRY क्राई, और ये इसका बुद्धिमंडल से मतलब पास्ट टेंस का है, बराबर है। तो हम यहाँ पे उसका रोना नहीं लेंगे, यहाँ पे उसका मीनिंग चिल्लाना लेना है। क्या लेना है? चिल्लाना। लिटल बर्ड विल यू स्टॉप स्टॉप स्टॉप। तो जो छोटा बच्चा है वो क्या कहता है कि मैं चिल्लाया, छोटी चिड़िया, लिटल बर्ड को क्या कहा उसने? छोटी चिड़िया, क्या तुम रुकोगी रुकोगी रुकोगी? विल यू स्टॉप स्टॉप स्टॉप। तो उसका क्या हुआ? क्या तुम रुकोगी रुकोगी रुकोगी? फिर से मैं ये 4 लाइन का आपको समझा देती हूँ। वंस आई शो ए लिटल बर्ड कम होप होप होप। आई क्राइड लिटल बर्ड विल यू स्टॉप स्टॉप स्टॉप। एक बार मैंने एक छोटी चिड़िया को फुदक कर आते देखा। मैं चिल्लाया, छोटी चिड़िया, क्या तुम रुकोगी रुकोगी रुकोगी? कोई भी बर्ड हो वो हमारे लिए रुकता नहीं है, बराबर है। वो जब हम उसके नज़दीक जाते हैं तो वो उड़ ही जाता है, वो रहता नहीं है। आई वॉज गोइंग टू द विंडो, कि मैं खिड़की के पास गया, वो खिड़की के पास गया था। टू से
हाउ डू यू डू, कि मैं उसका हालचाल पूछने गया था। हम किसी को पहली बार मिलते हैं तो हम उसको उसका हालचाल पूछने, कैसे हो, मज़े में हो, तबीयत कैसी है, बराबर। तो हम सबको ऐसे पूछते हैं। तो ये जो छोटा लड़का है वो चिड़िया को ऐसे पूछना चाहता है, तो वो क्या करता है कि आई वॉज गोइंग टू द विंडो टू से हाउ डू यू डू, कि विंडो मतलब बाहरी खिड़की, कि वो जो छोटा बच्चा है वो क्या कहता है कि मैं खिड़की के पास उसका हालचाल पूछने जा रहा था, कि वो घर में है और घर के खिड़की के पास वो उसका हालचाल पूछने जा रहा था। बट ही शूक हिज लिटल टेल एंड अवे ही फ्लू। फिर क्या हो गया, शूक मतलब क्या करना, पूछ को हिलाना, हिलाना, टेल, टेल मतलब पूछ, कि जो छोटा पक्षी है मतलब जो चिड़िया है वो अपनी छोटी पूछ को हिलाती है और वहाँ से उड़ जाती है। फ्लू मतलब उड़ जाना, शूक मतलब अपनी छोटी पूछ को हिलाना। बट ही शूक हिज लिटल टेल एंड अवे ही फ्लू, किंतु तभी उसने अपनी छोटी पूछ को हिलाया और उड़ गई। क्या हुआ कि वो जब हालचाल पूछने गया छोटा बच्चा तो वो चिड़िया है वो उड़ गई। आई वॉज गोइंग टू द विंडो टू से हाउ डू यू डू, कि मैं जब खिड़की के पास उसका हालचाल पूछने जा रहा था, बट ही शूक हिज लिटल टेल एंड अवे ही फ्लू, तभी उसने अपनी छोटी पूंछ को हिलाया और उड़ गई। मैं पूरी पोएम का आपको समझा देती हूँ कि एक बार मैंने एक छोटी चिड़िया को फुदक फुदक कर आते देखा। मैं चिल्लाया, छोटी चिड़िया क्या तुम रुकोगी, रुकोगी, रुकोगी। मैं खिड़की के पास उसका हालचाल पूछने जा रहा था, तभी उसने अपनी छोटी पूंछ को हिलाया और उड़ गई। आप देखते हो यहाँ पे कितनी अच्छी और छोटी सी पोएम है, बराबर है। और उसमें एक छोटे से बच्चे की बात है, उसको चिड़िया बहुत पसंद है, बराबर। उसके साथ वो खेलना चाहते हैं, उसको हाय हल्लो करना चाहते हैं, पर चिड़िया क्या हो जाती है, वहाँ से उड़ जाती है और वो क्या हो जाता है, एकदम सैड हो जाता है। क्योंकि अगर वो चिड़िया उसके पास आएगी नहीं तो बच्चा सैड तो होगा ही ना, उदास हो जाएगा ना। तो चिड़िया रुकती नहीं है, कोई भी चिड़िया, हम भी अगर किसी चिड़िया को देखेंगे, बराबर है, स्पैरो है, क्रो है, पैरोट है, कोई भी है, तो वो हम जैसे उसके नज़दीक जाएंगे तो वो उड़ जाएगी। पीकॉक भी जब भी खड़ा होता है कहीं पे, बराबर, हम उसके पास भी जाते तो वो भी उड़ जाता है, बराबर। वहाँ से कोई भी जो चिड़िया वो हमारे नज़दीक रहती नहीं है। अभी यहाँ पे है न्यू वर्ड्स। बर्ड, बर्ड मतलब चिड़िया। होप मतलब फुदकना। स्टॉप मतलब रुकना। टेल मतलब पूछ। और विंडो मतलब खिड़की, के विंडो का थोड़ा सा यहाँ पे कट गया है मेरा पेज। और सेंटेंस है द बर्ड फ्लाइज आउट ऑफ द विंडो, के चिड़िया है वो खिड़की से बाहर उड़ गई, खिड़की से बाहर वो उड़ गई। वी मस्ट स्टॉप कटिंग ट्रीज, कि हमें पेड़ों को काटने से रुकना चाहिए, हम पेड़ कट करने चाहिए नहीं। अब है इसके क्वेश्चन आंसर, बराबर, जो चैप्टर है उसके क्वेश्चन आंसर है। फर्स्ट इज व्हाट डिड द चाइल्ड सी, कि बच्चे ने क्या देखा था, बच्चे ने क्या देखा था। ओके, तो बच्चे ने देखा था द चाइल्ड शो ए लिटल बर्ड। द चाइल्ड शो ए लिटल बर्ड, कि जो बच्चा है उसने छोटी चिड़िया को देखा था। ओके, व्हाट डिड द चाइल्ड सी, कि बच्चे ने क्या देखा था। तो द चाइल्ड शो ए लिटल बर्ड, कि बच्चे ने छोटी चिड़िया को देखा था। द चाइल्ड शो ए लिटल बर्ड। Now next question is what was the little bird doing, जो छोटी चिड़िया है वो क्या, कहाँ पे था, वो क्या कर रहा था, बराबर है। तो वो क्या कर रहा था कि वो खिड़की के ऊपर बैठा हुआ था।
तो उसका आंसर क्या आएगा? द लिटल बर्ड वॉज सिटिंग अपॉन ए विंडो। द लिटल बर्ड वॉज सिटिंग अपॉन ए विंडो, कि जो छोटी चिड़िया है वो खिड़की के ऊपर बैठी हुई थी। बराबर है, कहाँ पे बैठी हुई थी? खिड़की के ऊपर बैठी हुई थी। व्हाट वॉज द लिटल बर्ड डूइंग? तो द लिटल बर्ड वॉज सिटिंग अपॉन ए विंडो। ओके, द लिटल बर्ड वॉज सिटिंग अपॉन ए विंडो। Okay, now our new question is, do you see any birds around your school or your home के हाउस, कि आपने अपने घर के आसपास, अपने स्कूल के आसपास किसी भी बर्ड को देखा है? तो हाँ, हमारे स्कूल के आसपास भी बहुत सारे बर्ड्स होते हैं, हमारे घर के आसपास भी बहुत सारे बर्ड होते हैं। बराबर, तो हमने देखा ही, ऐसा तो नहीं कि देखा नहीं है। बराबर, बर्ड्स तो आते ही रहते हैं। तो उसका आंसर है यस, आई सी नंबर ऑफ बर्ड्स अराउंड माई स्कूल और माई हाउस। सो इसका आंसर क्या है? यस, आई सी नंबर ऑफ बर्ड्स अराउंड माई स्कूल और माई हाउस। कि क्या होता है कि मैंने मेरे घर के आसपास और मेरे स्कूल के आसपास बहुत सारे बर्ड्स को देखा है। बराबर, बर्ड्स तो हम रास्ते पर भी जाते तो भी होते हैं। बराबर है। डू यू सी एनी बर्ड्स अराउंड योर स्कूल और योर हाउस? बराबर, जो आंसर अभी किया है उसका क्वेश्चन ही बोल रही हूँ मैं, कि आपने अपने घर के आसपास और स्कूल के आसपास किस बर्ड्स को देखा है? तो हाँ, यस, आई सी नंबर ऑफ बर्ड्स अराउंड माई स्कूल और माई हाउस। कि हाँ, मैंने अपने घर के आसपास, स्कूल के आसपास बहुत सारे बर्ड्स को देखा है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हैव यू ट्राइड टॉकिंग टू देम? कि आपने कभी भी उनके साथ बात करने का ट्राई किया, कभी भी उनके साथ बात करने की कोशिश की बर्ड्स के साथ? तो नहीं, शायद तो किसी ने की ही नहीं होगी। बराबर, हमने कभी भी उनके साथ बात करने की कोशिश की ही नहीं है। तो उसका आंसर नो में आएगा। नो, नो, आई नेवर tried talking with them. नो, आई नेवर ट्राइड टॉकिंग विथ देम, कि नहीं, मैंने कभी भी उनके साथ बात करने की कोशिश नहीं की। बराबर है, कि हमने कभी भी उनके साथ बात करने की कोशिश की ही नहीं है। ओके, तो हैव यू ट्राइड टॉकिंग टू देम, कि आपने कभी भी उनके साथ बात करने की कोशिश की? सो नो, आई नेवर ट्राइड टॉकिंग विथ देम। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन आंसर का ख़त्म होता है। बराबर है, आपको क्वेश्चन आंसर अच्छे से बाहर कर देने हैं। अब यहाँ पे देखो, जॉइन द लेटर्स फ्रॉम ए टू जेड। यहाँ पे पीकॉक दिया है और पीकॉक की जो पंख है वहाँ पे ABCD दी है। बराबर, अल्फ़ाबेट्स दिए, तो उनको हमें क्या करना है? जॉइंट करके वो पूरा बनाना है। तब को इस तरह से यहाँ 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 ऐसे जो डॉट्स है उसको जॉइंट कर देना है।
तो आपको इस तरह से जो पूरा पीकॉक को ड्रॉ कर देना है, बराबर है। पेंसिल की मदद से कर देना है आपको ये वाला। ओके, नाउ न्यू एक्सरसाइज इज ट्रेस ओवर द डॉटेड लाइन्स एंड लेटर्स, नाउ कलर द स्टार्स। कि आपको यहाँ पे क्या करना है कि जो स्टार्स है बराबर, स्टार के वहाँ पे भी डॉट्स दिए तो उसको भी आपको ज्वाइन करना है, और स्टार्स के अंदर जो कलर्स दिए लेटर्स दिए ना उसको भी ट्रेस करना है। यहाँ पे एम है, यहाँ पे एन है, यहाँ पे टी है, यहाँ पे पी है, यहाँ पे क्यू है, बराबर। तो ये लेटर्स को भी ट्रेस करना है और स्टार्स को भी ट्रेस कर देना है। मेरा यहाँ से अच्छे से हो नहीं पा रहा है, आपको डॉट पे ही अच्छे से कर देना है। बराबर, इस तरह से आपको कर देना है। ओके, और फिर स्टार्स के अंदर कलर भी करना है आपको, बराबर है। नाउ नेक्स्ट एक्सरसाइज इज से दिस वर्ड्स अलाउड एंड टॉक अबाउट द पिक्चर्स देन टिक द राइट कलर। कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे सेंटेंस दिए हुए हैं और राइट और रॉन्ग भी दिया हुआ है, और यहाँ पे पिक्चर भी है, बराबर, एक पिक्चर भी दिया हुआ है। तो उसके हिसाब से हमें यहाँ पे करना है कि यहाँ पिक्चर में कौन कौन सा कलर है, उसके हिसाब से हमें ये वाला करना है, बराबर है। तो फर्स्ट इज द रूफ इज़ पिंक और ब्लू। कि जो घर की छत है वो कौन से कलर की है, तो घर के रूफ मतलब छत, तो रूफ कौन से कलर की है, तो पिंक कलर की, तो हमें पिंक पे टिक करना है, बराबर है। तो द रूफ इज़ पिंक, के घर की छत पिंक कलर की है, गुलाबी कलर की है। नाउ सेकंड इज द वॉल्स आर येलो और रेड। कि घर की जो दीवार है वो कौन से कलर की है, पीले या लाल, तो पीले कलर की है, तो हमें येलो पे टिक करना है। तो द वॉल्स आर येलो, की दीवार पीले कलर की है। द विंडोज़ आर ग्रीन या ब्राउन। कि घर की जो खिड़कियाँ है वो कौन से कलर की है, हरे कलर की है या कत्थई कलर की है, तो कौन से कलर की है, तो कत्थई, तो ब्राउन पे हमें टिक करना है। देन फोर्थ नंबर द डोर इज़ ब्लू और ग्रे। कि जो दरवाज़ा है घर का वो कौन से कलर का है, नीला कलर का है या ग्रे मतलब ग्रे कलर का है, तो कौन सा है, ब्लू कलर का है, तो दरवाज़ा नीले रंग का है। द डस्टबिन इज़ पिंक और ग्रीन। कि जो डस्टबिन है मतलब कूड़ादान वो कौन से कलर का है, तो वो पिंक कलर का है, तो जो कूड़ादान है वो गुलाबी कलर का है। द प्लांट्स आर ग्रीन या ऑरेंज। कि यहाँ पे जो पौधे हैं वो कौन से कलर के, हरे कलर के हैं या केसरी कलर के हैं, तो ग्रीन, तो पौधे हरे कलर के हैं। द फ्लोर इज़ ग्रे और ब्राउन। कि जो घर की ज़मीन है, बराबर, जो टाइल्स वगैरह लगाया हुआ है वो कौन से कलर का है, तो वो ग्रे कलर का है, बराबर है। तो द रूफ इज़ पिंक, द वॉल्स आर येलो, द विंडोज़ आर ग्रीन, द डोर इज़ ब्लू, द डस्टबिन इज़ पिंक, द प्लांट्स आर ग्रीन, द फ्लोर इज़ ग्रे। तो आपको इस तरह से ये वाला भी कर देना है और हमारा ये वाला चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है।